Kabaddi. And also trying to touch the players in the opposing team. Positive karna hai matter for ego. Continue without ego, they can breathing. Continue playing Kabaddi and push the player of the opposite team. So many things are to do in the Kabaddi. You can do this as long you can call your brain. You need to use your both your body and mind in this game. You have to use your strength to pull or stop players. Aapke paas strength honi chahiye. Pull and stop players. At the same time, you have to think about that. How to enter the other side. You have to decide to whom touch quickly and come back. Aapko saara jo hai timing karke karna hai, kaise pakadna hai, kaise hold karna hai, kaise gati without breaking, without taking breaking continuously to the center. So, if you get scotch, then how do you reach the line in the center? Okay, now on your base. On the base of the AP, some question answers the pure job of Kabaddi ke baare mein hai. To ye jo question answer mein abhi written nahi kar rahi hu, aap logo ko pata hai question answer ka answer video ke sath mil jayega. Sara jo hai wo table tennis, matlab kho kho, badminton, kabaddi, then hockey, in sab ke baare mein hai. Now on the base number 81, do you play Kabaddi? Is there a girls Kabaddi team in your school? Aapki school mein girls Kabaddi team hai. Do you think about that the grandmother played Kabaddi when they were your age? Aapke age ke liye aapki dadi ka wo Kabaddi jo play kar rahi thi. Ask that. Now here is the story of Karnam Maheshwari. Karnam Maheshwari, who is Karnam Maheshwari? Have you seen read about this in the newspaper? Karnam Maheshwari is the weightlifter matlab pura jo weight hai usko uthana. उसके अंदर उसने 99 मेडल्स मतलब लिए इन द इंटरनेशनल इवेंट. लेट्स नो अबाउट दैट. सी लव्स इज आफ्टर दिस हर फादर इज अ पुलिस कांस्टेबल एंड मनीष इज स्टार्टिंग लिफ्टिंग वेट्स व्हेन ही वाज 12 इयर्स ओल्ड. जब वो 12 साल की तब से वो वजन मतलब उठाने की प्रैक्टिस कर रही थी. And now she can lift a weight of 130 kilograms. So, kitna kilogram wajan utha sakti hai? 130 kilograms in one day. Okay, so Karnam was won 29 medals in the international events of officer of the country's 29 medals jo hai usne international level se compete kiya hai and also her sister jo hai uski didi aa rahi hai wo bhi practice kar rahi hai. Abhi now ek story hai, this is the story of the sisters. It is the story of three sisters. Let's see about that. What is the story of this three sisters? Look at this photograph. Don't tell you the simple grandmothers. It was simple lady name, but they are different from the others lady. The picture of these three sisters is Jwala, Leela and Meera. What? Who? Jwala, Leela and Meera. They live in Mumbai. They live in Mumbai. All three are them like Kabaddi. All three are the Kabaddi players and taught them to others who are deaf. When we are young, girls are not allowed to play this game. जब हम young थे तब girls को ये play game play करने का allowment नहीं था. People thought that girls play such rough games. Nobody would marry them. People को ऐसा लगा, वो ऐसा लगता था कि girls ये games नहीं play करती थी. और इनमें से भी इन दिनों में से किसी ने भी मैरिज ज्वाइन नहीं किया. They also said the girls had nowhere boys girls play Kabaddi. ऐसे भी कहते थे कि बॉयज की बॉक्स गर्ल्स ज्वाइन नहीं कर सकती थी इन कबड्डी. बट दैट इज वाई दे स्टॉप गर्ल्स फ्रॉम प्लेइंग. क्यों गर्ल्स को इस गेम से रोका जाता है? क्यों गर्ल्स जो है कबड्डी प्ले नहीं कर सकती? दिस सिस्टर्स वाज यंग व्हेन देयर फादर डाइड. जब ये तीन सिस्टर थी जो यंग थी तब उसके फादर जो है वो एक्सपायर हो जाते हैं. देन मदर्स एंड मामास. मामा इट मींस मेडन इज अंदर मम्मी का जो ब्रदर है वो ब्रॉट देम अप. बोथ अंकल्स यूज टू प्ले कबड्डी एंड खो दोनों उसके साथ मामा जो है उसके साथ कबड्डी खो प्ले करते थे. दे एनकरेज द थ्री गर्ल्स टू प्ले कबड्डी. सो एनकरेज करते थे. ज्वाला एंड लीला टॉक अबाउट देयर एक्सपीरियंस. ज्वाला और लीला उसके एक्सपीरियंस के बारे में बता रही थी. ऑलमोस्ट 50 इयर्स अगो व्हेन ही स्टार्टेड प्ले कबड्डी गर्ल्स नेवर गॉट अ चांस टू प्ले दिस गेम. उन लोगों ने जब कबड्डी खेलना स्टार्ट किया तब गर्ल्स को कबड्डी खेलने के लिए मतलब ऊपर से जो है मतलब कोई भी गर्ल्स कबड्डी नहीं करती थी. पेरेंट्स डिड नॉट लेट देम प्ले गेम. पेरेंट्स जो है उसको कबड्डी खेलने से सबको मना करते थे. बट वी ऑलवेज फेल्ट दैट वी शुड प्ले एंड माय अंकल्स एंड माय मदर सपोर्ट अस. हम लोगों को ऐसा लगता था कि हमें खेलना चाहिए, गर्ल्स को कबड्डी.
in the girls role owners jointly inform the kabaddi club, new kabaddi club banaya hota and which is the active ground here. We be more active way, Kosi girls are three, Swala, Vila, Akhila. Then, now another experience, remembering the close day, abe odi niyadhe, jiski day, Vila and Vila still get very excited then, they talk about their veggies. They tell you how the bones of veggies will they are about कई गेम्स लोग जीते भी है कई देखो गेम्स है गेम्स के अंदर खेलना हारना और जीतना इट पॉसिबल या तो गेम जीतते हैं या तो गेम हारते हैं तो उसके अंदर हारना जीतना वो कोई इम्पोर्टेंट नहीं बट द एंजॉयमेंट इन द एक्सरसाइज इन द माइंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ विद माइंड एंड इन बॉडी इज मोस्ट इम्पोर्टेंट इन द गेम फिर वो कोई भी गेम हो चाहे क्रिकेट हो बैडमिंटन हो टेबल टेनिस हो हॉकी हो खो खो या फिर कबड्डी ओके सो दिस इज द पॉसिबल बिकॉज देयर आर स्ट्रॉन्ग विल जब हम मैच हारने टाइम हम मतलब हमें पता है कि हार जाए तो स्टूडेंट कुछ हो जाता है और हम मैच जीत जाते हैं और इसका कारण है हमारे माइंड ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ विल हमारे मन की जो इच्छा है कि हमें जीतना ही है कि हम हारने वक्त भी कभी कभी जीत जाते हैं ड्यूरिंग दोस मैचेस हमारे कुछ मैचेस के चलते सब वेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स हैपन कुछ एक इंटरेस्टिंग घटना हुई उसके साथ वंस दे हैड टू गो टू द डिफरेंट टाउन इन बीच मैच मतलब हम लोगों को एक बीच मैच खेलने जाना था दूसरे टाउन के अंदर लीला टेस्ट लीला बोल दी तो मैच इज सपोज टू स्टार्ट एट द 6:30 इन द इवनिंग मैच कब स्टार्ट होने वाली थी 6:30 इन द इवनिंग वी वेंट टू द सी मूवी हम लोग मूवी देखने चले गए एट 3:00 to 6:00 मैच जो है वो 6:30 ऑन होने वाली थी स्टार्ट होने वाली थी और वो लोग पिक्चर देखने के लिए चले गए एट 3:00 to 6:00 सॉरी पीएम बिफोर दैट वी वुड बैक इन टाइम फॉर द मैच हम लोग को ऐसा लगा कि हम टाइम पे पहुंच जाएंगे मैच के अंदर As soon as the movie started हुआ, we noticed some noise and disturbance. उन लोगों ने देखा कि कुछ noise आया और कुछ disturbance हुआ. It is created by our mama. हमारे मामा आ गए हमारे पीछे पीछे ये लोग चले कहाँ गए? 6:30 को मैच और अभी वो 3 से 6 बजे तक movie देखने जा रहे हैं. उसके मामा theater में आ गए और वहाँ पे शोर मचा दिया कि ये लोग वहाँ हो रही है. Who is looking for us? Tell the coach. वो coach करके हमारे सामने देखने लगे. And when he found us, he made a big scolding that for the तो आप बहुत बड़ा आंकड़ा खड़ा कर दिया कि मैच के टाइम पे आप लोग मूवी देख रहे हो एंड द सिस्टर्स एट फेस मैनी डिफिकल्टीज बिकॉज ऑफ योर कबड्डी मेरी दीदियों ने भी कई सारी और मतलब की जो है डिफिकल्टीज जो है वो उसका सामना किया बिकॉज ऑफ कबड्डी बट दे डिड नॉट रिड्यूस देयर फोन हमारा फोन कभी भी कम नहीं हुआ मेरा द यंगर सिस्टर बिकम कबड्डी कोच मेरा जो है वो कबड्डी कोच हुई एंड सी दिस इज देयर चिल्ड्रन लाइक यू सो एंजॉय And they play games, especially kabaddi. Okay, now have you learned any game from the coach? क्या आप कोई गेम खेल रहे हैं? कोई भी कोच के पास से? Which one? And do you know anyone who has learned any game from a coach? क्या आप क्या खेलों में खेले हैं? जो कोच के पास से कोई गेम सीख रहे हैं? Now discuss how does a coach teach and how does a coach make a player practice and how what do you think the players have to do work? यहाँ पे सारे जो है क्वेश्चन आंसर है वो हम नोटबुक के अंदर क्वेश्चन आंसर लिखेंगे ऑन योर पेज हमारा जो यहाँ पे चैप्टर नंबर 10 है हु टू कॉपी बनता है इट इज ओनली मतलब डिस्कसिंग अबाउट द कबड्डी गेम के बारे में था और ऑल्सो वी सी द कर्णमहर्ष माहेश्वरी की स्टोरी और इट इज अ वेल गिफ्टर ओके एंड शी गॉट द 29 मेडल्स at the international level. So, हमारा यहाँ पे चैप्टर नंबर 10 जो है कंप्लीट करते हैं और आपका जो है पीडीएफ नोटबुक और टेक्स्ट बुक दोनों का जो है साथ में मिल जाएगा ना हमारे नेक्स्ट लेक्चर में हम चैप्टर नंबर 11 के साथ स्टार्ट करेंगे आज के लिए इतना ही थैंक यू